तो दोस्तों जब बात मेरे वीडियो बनाने की आती है तो मैं बस इन दो चीज़ों से बिल्कुल मार खा जाता हूँ। पहली है ये गंदगी और दूसरी है ये टूटी हुई ट्रे। तो मैंने पहले ये सोचा है कि मैं पहले इन सब चीज़ों को ठीक करूँगा और रोज़ नई वीडियो और नया कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। तो बात कर लेते हैं अब अपने बड्स की। जो मेरे पिछले बार का क्लच था वो लगभग ठीक ही गया था, एवरेज समझ लो। और जो मेरा अब का जो क्लच आने वाला है तो मैं ब्रीडिंग रोक दूंगा एक क्लच के लिए। और वो क्यों रोकूंगा वो आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आऊँगा, उसमें मैं सब पूरी डिटेल में बताऊँगा। अगर आप लोगों के घर में ब्रीडिंग नहीं होती है तो मेरे इन फॉर्मूलोज़ को, जो कि मैं सही बताता हूँ बिल्कुल, एक बार सपोर्ट करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।